आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है जरूर कमेंट कर देना और लाइक कर देना और सभी शेयर कर देना, ठीक है। चलो फिर मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए सब लोग अच्छे रहना, सबको बाय बाय फ्रेंड्स। चलो अब लाइट एंड का कैमरा सब ऑफ, बाय बाय फ्रेंड्स।